एक जंगल में नीलू नाम की एक छोटी नीले रंग की चिड़िया रहती थी। बाकी पक्षियों के पंख रंग बिरंगे थे, लेकिन नीलू के पंख सिर्फ नीले थे। सभी पक्षी उसे कहते थे, तू बस साधारण है, तेरे पंखों में कोई खास बात नहीं। नीलू चुप रहती, लेकिन उसने दिल में ठान लिया था कि वो कुछ अलग करके दिखाएगी। एक दिन जंगल में भीषण आग लग गई। सब पक्षी डरकर भागने लगे, लेकिन नीलू ने हिम्मत दिखाई। वो पास की झील से अपनी छोटी चोंच में पानी भर भर कर लाने लगी और आग बुझाने की कोशिश करने लगी। धीरे धीरे बाकी पक्षी भी उसकी मदद को आगे आए। कुछ ही घंटों में आग बुझ गई। अब सभी पक्षी हैरान थे, जिसे हम साधारण कहते थे, उसी ने आज हमें बचाया। उस दिन से नीलू को सभी डैश नीला हीरो डैश कहने लगे।